जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनकी गाड़ियों का पाप भी बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की लगता है। मुझे तो लगता है एक ऐसी गाड़ी चोर चोरी करके भग रहा है। चलो देखते हैं फिर से। अगर आप इस अल्लाह के नाम को देखेंगे और लाइक और सब्सक्राइब करेंगे तो आपके दिल की सारी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। एक बार अल्लाह का नाम जरूर पढ़ें। और देखो, चोरी का गाड़ी पापड़ी बन गया।